बच्चों ये क्लास 5th की मैथ्स मेला है और ये पेज नंबर 74 है। इसके कुछ एक्सरसाइजेज मैं आपको बता रही हूँ। देखो ये पैटर्न्स हैं, आपको इस टेबल को फिल करना है इस पैटर्न को ऑब्जर्व करके। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 2 को मल्टीप्लाई करेंगे 1 से। 2 इंटू 1 2, हाउ मैनी ज़ीरोज़ 1 2 3, 3 ज़ीरो लगा देंगे। 5 इंटू 1 और 3 ज़ीरोज़ अप्लाई कर देंगे। 10 इंटू 1 10 ज़ीरोज़। जैसे ये है 3 को मल्टीप्लाई करेंगे 5 से। 3 इंटू 5 15, कितने ज़ीरो हैं 1 2 3, 3 ज़ीरो अप्लाई कर देंगे। 8 इंटू 3 24, हाउ मैनी ज़ीरोज़ 1 2 3, 3 ज़ीरोज़। सेम चीज़ हम यहाँ पे भी करेंगे। अगर आप देखें तो जैसे 6 इंटू 3 18, कितने ज़ीरो हैं 2 यहाँ पे 1 यहाँ पे, 3 ज़ीरो हैं। 6 इंटू 7 42, 1 2 3, 3 ज़ीरोज़। 5 इंटू 7 35, 3 ज़ीरोज़। सो ये पैटर्न्स बहुत इजी हैं। मैं छोटे छोटे क्लिप्स बनाऊंगी और होप आप लोगों को समझ में आए।